guys, I'm Siddhi and I'm so glad that you're here on my channel. If you're new here, make sure to subscribe to my channel and give it a big fat thumbs up this video because I'm sure it's going to be an amazing one. So, just 2 days ago, I went to IKEA with my family, the one in Navi Mumbai, and we had a ball of a time there and we bought a lot of things. I don't have the bill right now, but it was a lot. My dad was not disappointed because he also loved it. So, if you want to know what all we got and how was my experience there and some tips and tricks at the end of the video, make sure that you keep watching till the end. And let's start the haul. So we are going to start with the home decor category. It's my favorite category of them all. And hum bahut pagal ho gaye the wo section mein. The first item is going to be my favorite item of this haul. I could not start without it. It's the lamp, the bedside lamp that I got. I used to make this lamp ka drawing in my drawing book when I was a kid. And I always thought I wanted one like this. But then wo kaafi fancy-smanshy lagta. And I saw it there and it was quite affordable as you can see. In fact, it's acting like my light source right now. I'll insert a picture here and it is amazing. Kaafi mood bana deta hai raat ko and it's really, really nice. So next up is this cherry scented candle. So kaafi time se mujhe candles wale thing mein jana tha. People say it's really good for your mind and it soothes you up and I really wanted to try it out for myself. But I'm not too big on scents, you know, as in काफी ज़्यादा strong scents मुझे जमते नहीं हैं. So I wanted to start as a slightly, slowly. So this is what I got and I lit it up yesterday and it is really, really very soothing. काफी mild है. Like if you go out and enter the room, you'll feel the scent. और जब आप room में होते हो तो ऐसे आपको bother नहीं करेगी. It's that kind of a scent. So if you want to try to get into the candles thing, so you can start with this. It's quite affordable and it comes in a variety of scents. This is what caught my attention the most. I got it and I'm really happy about this purchase. Next up is something that adds the jaan to your room. It's the green element and you know agar aap mere jaise ho to humse na ho payega. Hum nahi plants ko zinda rakh sakte, which is such a bad thing. But that's why artificial plants are to our rescue and we bought a ton of them. So my sister is having a renovation at her place and she wanted to buy plants like a crazy person and she did. So there's many like these aur main baaki roll mein dal dungi. 299 to 499 ke range mein around hai ye sare plants, which is a steal deal because Amazon wagare pe itne ye rates pe itne achhi variety nahi milti jo wahan pe IKEA mein hame dikhayegi. And it was really good and काफी realistic दिखने वाले plants हैं, ऐसे fake नहीं लगते, plastic नहीं लगते, which is a great thing about it. So definitely. Next वही plant section में were these minis, this mini cacti and काफी cute थे, so I couldn't stop myself, I got it for my own room. So all these plants come in that black color का pot, which looks quite good if it matches your aesthetic. I think I like it just the way it is, but my sister wanted to try something else also. So यहाँ पे आप देख सकते हो. Is this is a planter. It's very, very cute and ऐसे अलग अलग colors में they have it and I think I saw it on their online website as well and I think it was for the same price range if I am not wrong and काफी cute लगता है. We just bought one of these but I think we are going to try more. We also got this glass का vase to keep these two pink color के artificial flowers जो भी हम वहाँ से ही लेके आए थे. And as a set, it looks really, really good. And I think ये glass was हमारा first purchase था वहाँ पे. Yay! Oh, and उन्हीं के साथ we got these. Actually ये planters नहीं है, these are like containers जो आप kitchen में या anywhere you can use to hang. They have these loops in them जहाँ पे आप hang कर सकते हो. But we are going to use them as planters. This color matches the color scheme of my sister's kitchen, so it goes perfectly well. And वहाँ पे we are thinking of incorporating them. Oh, by the way, ये सारे जो मैं thought बोल रही हूँ, ये यहाँ करेंगे, वहाँ करेंगे, वो सारा अभी मैं वापस YouTube video नहीं बनाने वाली. But I'm going to put it all on my Instagram. So if you are not following me there, it's very unfair. You should do that. So मेरा link नीचे रहेगा. Please go there. Please go there and please follow me. क्या? Next up are these cute little elephants. एक छोटू, एक बड़ू. एकदम cute लगता है. You can put it on your showcase. पता नहीं अभी millennials को क्या बोलते हैं. हमारे ज़माने में showcase ही बोलते थे. इसे display पे रख सकते हो. काफी अच्छा लगता है. In your TV unit or anywhere, wherever you want, looks quite modern, quite aesthetic. Yeah.
अर्लियर आई थिंक आई सेड मेरे में वो प्लांट बग नहीं है, बट माई फादर हैज इट एंड ही हैज एन अमेजिंग गार्डन हमारे दोनों विंडोज में, एंड ही वॉन्टेड टू एड टू हिज कलेक्शन. सो दिस इज द वन दैट ही गॉट इज द क्रिसैंथेमम, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आई एम रियली बैड विद दीज प्रोनाउंसिएशंस, बट आई थिंक क्रिसैंथेमम ही बोलते हैं. दीज आर वेरी क्यूट येलो फ्लावर्स एंड इनको जिंदा रखने की जिम्मेदारी मेरे डैड की है, सो कूडोज टू हिम. एंड काफ़ी सस्ता था, सो वी वॉन्ट इट. नेक्स्ट अप इज दिस टिश्यू होल्डर. आपको बीरोल में दिखेगा कि ध्वनि ऐसे इसके अंदर हाथ डालते, आपको बताएगी कि वी वर आउट ऑफ टिश्यूज, बट दिस इज वॉट इट डज, इट सर्व द पर्पज, इट इज वेरी एस्थेटिक. गेस्ट लोग आके सिर्फ इसको देखते रहेंगे. सो यार दिस वॉज इट फॉर द होम डेकोर सेक्शन. अभी नेक्स्ट विल जम्प इन टू किचन सेक्शन और वो काफी बड़ा होने वाला है, बिकॉज वी वॉट समथिंग फॉर माई सेल्फ, फॉर माई मॉम, फॉर माई सिस्टर, फॉर ध्वनि, फॉर ध्वनि मॉम एंड एवरी वन एल्स इन द फैमिली. सो किचन, सो द फर्स्ट थिंग इन द किचन हॉल इज गोइंग टू बी सो अमेजिंग. इतना ज्यादा स्टील डील था कि वाओ, मतलब हमको लगा नहीं था इतना सस्ता रहेगा. इज दिस ह्यूज सर्विंग बोल एंड इट्स हैवी ड्यूटी, एज इन द क्वालिटी इज रियली अमेजिंग. एंड माई सिस्टर इज अ बेकर एक्चुअली, इफ यू डोंट नो. सो उसके लिए काफी, इवन शी कैन यूज इट एज अ मिक्सिंग बोल एंड सर्विंग के लिए ऑल्सो वी कैन यूज इट. एंड इट वॉज रियली अमेजिंग टू सी इट एट 199, विच वॉज वो. उसी के साथ साथ वी गॉट दिस रेक्टेंगुलर ओवन डिश. एक्चुअली ये और पहले वाला बोथ आर हीट रेजिस्टेंट एंड फ्रिज में भी रख सकते हो. सो अमेजिंग, किचन में काफी यूटिलाइज हो जाएगी ये दोनों चीजें. सो वी गॉट इट. नेक्स्ट आई सॉ दिस येलो क्यूट छोटू सा चॉपिंग बोर्ड एंड आई थॉट ये गार्लिक कट करने के लिए बहुत अच्छा रहेगा. पता नहीं क्यों मुझे बार बार ये लग रहा था कि इसके ऊपर मैं गार्लिक कट करूंगी, और वो सपने देख देख के मैंने वो येलो चॉपिंग बोर्ड लिया मेरे खुद के लिए. एंड देन मेरे मॉम के लिए वी गॉट दीज शीट्स. एक्चुअली वी डिडंट नो कि इसके अंदर दो है, बट देर आर टू डिफरेंट क्यूट नाइस कलर्स एंड दीज आर बेंडेबल. सो वेन यू चॉप योर वेजीज एंड यू कैन जस्ट बेंड इट एंड पॉर इट इन योर वेसल, विच इज अमेजिंग. ग्रेट आइडिया, ग्रेट इनोवेशन गाइज. So we got that also. So three chopping boards and all we got. Next we got these glasses जो पानी पीने के लिए ही use करेंगे, बाकी कुछ हम पीते हैं नहीं वैसे. So पता नहीं what it is with me and my dad, we both love having these glasses at home. तो हमारे पास already होते हुए भी we just keep on adding into our collection and काफी simple है ये actually, but it caught our eye so we just got it. इसके बाद जो चीज़ है वो मैंने वहाँ पे देखी एंड आई जस्ट स्क्रीम्ड रियान, क्योंकि मुझे वो रियान के लिए लेनी थी. इट वॉज सो क्यूट कि मैंने सोचा ये जब भी स्कूल जाएगा उसका फर्स्ट लंच यही टिफिन में पैक होके जाएगा. एंड इज दिस हाउ क्यूट इज दिस डॉगी दिस थिंग टिफिन बॉक्स, काफ़ी क्यूट है. एंड वेन यू ओपन इट इसके कान ऐसे खुल जाते हैं एंड काफ़ी बड़ा है एक्चुअली. ही कैन ईट अ लॉट इन इट लाइक ही ऑलवेज डज, सो अमेजिंग. अगली जो परचेज है उसके पीछे एक छोटी सी लंबी सी छोटी सी कहानी है. वो थी ये कि व्हेन वी फर्स्ट स्टार्टेड तो ना हमें कटलरी सेट्स दिखे, देयर वर लाइक प्लेट्स, बोल्स, ग्लासेस एंड स्पून्स, फोक्स, वो सब का पूरा सेट था एंड काफी ब्राइट ऐसे कलर्स में थे, रेड, ब्लू, ऐसे जो हमारे ड्रॉइंग क्लास में प्राइमरी कलर्स जो होते थे ना, सारे थे उसके अंदर. एंड वी गॉट वेरी ऐसे एकदम टेम्पटेड. तो ध्वनि और दीदी दोनों ने खुद के घर के लिए एक एक सेट सारा कुछ ले लिया एंड देन वी गॉट अराउंड, वी रोम द स्टोर, ये वो और एंड में हम पहुंचे वहां पे, वी सॉ द सेम थिंग इन पेस्टल कलर्स. तो मेरी दीदी ने एकदम ऐसे मिशन हमारा अबॉर्ट करने के लिए बोल दिया, अबॉर्ट अबॉर्ट और मिशन अबॉर्ट, सारा कुछ निकाल दो और सारा कुछ पेस्टल में उठा दो. तो ये दोनों ने तो लिया ही था और वो देख के मैं भी खुद को ऐसे एकदम कंट्रोल ना हो पाया हमसे और हमने भी उठा लिया खुद के लिए. सो दीज आर सिक्स पीसेस ऑफ प्लेट्स, बोल्स, ग्लासेस एंड देन कटलरीज इन पेस्टल शेड्स, ऑल क्यूट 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 कलर्स. सो आई थिंक नेक्स्ट टाइम हमारी थीम पार्टी होगी पेस्टल थीम, वो भी वीडियो बना देंगे, तो सब्सक्राइब कर देना. सो अब कटलरी की बात की ही है तो नेक्स्ट वुड बी दीज टैकर ट्रेज, जहाँ पे देयर कंपार्टमेंट्स टू ऑर्गेनाइज योर कटलरी. तो इफ आपके ड्रॉर्स में, जो किचन में ड्रॉर्स है, वहाँ पे स्पेसिंग नहीं दी हुई है, सब कचरा हो जाता है उसके अंदर एंड यू वॉन्ट मेक योर लाइफ ईजी, आई थिंक दिस प्रोडक्ट विल हेल्प यू. एंड काफी सस्ता था, 49 rupees वॉज अ स्टील डील, बट हमारे किचन में वी हैव दोज रैक्स, सो माई सिस्टर गॉट इट फॉर हरसेल्फ एंड बहुत बहुत ही यूटिलाइज होने वाली चीज है. थम्स अप टू दैट. नेक्स्ट जो परचेज है वो हमारा ये हॉल का सबसे एक्सपेंसिव परचेज है, विच वॉज फॉर 699 rupees. आई थिंक मेरे लैम्प के बाद इट शुड बी द मोस्ट एक्सपेंसिव, बिकॉज लैम्प बल्ब के साथ काफी एक्सपेंसिव हो गया था. बट इट इज द नाइन्थ सेट, जो कि तीन के सेट में आता है एंड आई वॉज नॉट रियली श्योर कि ये क्यों ले रहे हैं, बट माई सिस्टर इज अ बेकर एज आई टोल्ड यू एंड उनको वो चॉकलेट मोल्स वगैरह कट करने में काफी काम में आ जाता है. तो इट इज एक्सट्रीमली शार्प एंड अलग अलग शेप्स एंड साइज में आते हैं, विच यू कैन यूज फॉर डिफरेंट डिफरेंट पर्पज, जो मुझे नहीं पता है बट आई थिंक इट कम्स टू यूज. सो
देन वी बॉट दी सीलिंग क्लिप्स जो आपके प्लास्टिक बैग्स को एयरटाइट करने में मदद करते हैं. आई थिंक ये नॉर्मल स्टोर्स में भी मिल जाते हैं बट यहाँ पे सस्ते में वी गॉट लाइक टू साइजेस एंड इन रियली गुड कलर्स. पता नहीं वो कलर्स का मैं क्या कर रही हूँ, बस एस्थेटिक लग रहा था. बट इट हेल्प्स टू कीप ऑल योर फूड सेफ. जार्स अगर नहीं रहेंगे हैंडी तो यू कैन जस्ट पुट इट अप लाइक हमने, आप देख सकते हो जैसे हमने पत्थर से ही पत्थर मार दिया, वो बैग्स पे हमने सील कर दिया सीलिंग क्लिप से, जस्ट टू शो यू द यूज ऑफ इट. बट ग्रेट ना, बहुत काफी स्मार्ट हम लोग. नेक्स्ट वी गॉट दीज ट्रांसपेरेंट जार्स. मेरी सिस्टर ने ये तीन में लिए है फॉर हर किचन एंड द बेस्ट थिंग अबाउट दीज आर ये काफी कॉम्पैक्ट है एंड चारों तरफ से ट्रांसपेरेंट है, सो यू नो वॉट ऑल इज केप्ट इन इट. तो आपका जो ड्राई फूड रहेगा, ड्राई फ्रूट्स एंड वट एवर पाउडर थिंग्स, वो सब कुछ आप इसमें भर के यू कैन स्टोर इट वेल एंड इट टेक्स लेस स्पेस. सो यू कैन बाय अ लॉट ऑफ दीज एंड काफी सब कुछ ऑर्गेनाइज लगेगा एंड एक साथ एक शेप में इट विल लुक रियली गुड एंड लुक रियली क्लीन इन योर किचन. सो आई थिंक इट वॉज अ ग्रेट ग्रेट बाय. नेक्स्ट इन द बेकिंग थिंग्स वॉज दिस सिफ्ट. आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग दिस इज वॉट इट इज कॉल्ड. इट्स यूज टू सिफ्ट द मैदा एंड मेरी ऑडियो खराब होने वाली है इस वजह से. बट जो छन्नी होती है उसका ये बड़ा भाई है. अच्छा बड़े बड़े इवॉल्व होने के बाद भी ऐसा हो गया एंड काफी यूजफुल है एंड इट हैज मार्किंग्स ऑफ मेजरमेंट्स इन इट विच इज ग्रेट फॉर बेकर्स आई थिंक. सो इफ यू आर बेकर वॉचिंग आई थिंक यू शुड इन्वेस्ट इन दिस. अगली दो चीजें मॉम के लिए है. फर्स्ट इज दिस अमेजिंग सेट ऑफ 17 जार्स जो वहां पे उन्होंने फोटो बताई थी. वहां पे बताया था कि यू कैन पुट लाइक कोरिएंडर, करी लीव्स, मिर्ची एंड ऑल, सब कुछ एकदम अच्छे से ऑर्गेनाइज एंड देन टक इट इन योर फ्रिज. एंड माय मॉम वाज सो एक्साइटेड टू गेट इट कि उसने उसी रात फ्रिज पूरा हमारा ऐसे डिसमेंटल करके वापस लगा दिया उसके 17 बॉक्सेस को, हर एक चीज ऐसे असाइन करके. एंड नाउ शी इज आस्क मी टू गेट लेबल्स फॉर हर बॉक्सेस. सो शी इज दैट इन टू ऑर्गेनाइजेशन नाउ आफ्टर द आईकिया हॉल. एंड या सो दिस वॉज द फर्स्ट थिंग. एंड द सेकेंड इज दिस 3 सेट ऑफ स्पून्स. आई डोंट नो वॉट एग्जैक्टली ईच वन ऑफ देम इज कॉल्ड. एक फ्लैट वाला है, एवरी ऑल ऑफ दीज आर नॉन स्टिक. एक इज नॉर्मल लेडल जैसा एंड लास्ट इज वो पापड़ ऐसे ऐसे करने के लिए जो रहता है दैट थिंग. आई डोंट नो वॉट इट इज कॉल्ड बट तीनों नॉन स्टिक ग्रेट परचेज. फिर हमने स्टोरेज के लिए ये 4 बोल्स लिए. आपके छोटे छोटे कम कम स्पाइसेस जो रेगुलरली यूज होते हैं सामने दिखने में अच्छे दिखने चाहिए, इसके लिए ऑल दीज 4 जार्स 100 रुपीज के अंदर 4 जार्स ग्रेट डी. Then we got this pepper grinder, जिसमें you put whole pepper and then it grinds into the powder. ये मास्टर शेफ पे देख के बहुत इंस्पायर हो गए थे, हमने तो ऐसे ले लिया, पता नहीं यूज कितना करेंगे बट आई थिंक हो ही जाएगा. सो या फिर हमने 3 हैंड सोप डिस्पेंसर्स लिए. इसका ऐसा लग रहा है कि ऐसे मैंने ये खरीदा आपको बस बताने के लिए कि 3 प्राइस रेंज में हमने खरीदे. 1 इज लाइक फॉर 59 रुपीज और समथिंग एंड देन 250 और 200 समथिंग एंड देन 450 के रेंज में. तीनों की क्वालिटी बॉम है. तो पता नहीं व्हाई दे चार्ज सो डिफरेंटली बट सबके मटेरियल अलग अलग है. दिस ग्लास एंड आई थिंक दिस सिरेमिक एंड प्लास्टिक बट ऑल 3 ऑफ देम रियली गुड क्वालिटी. सो दिस ब्रिंग्स अस टू एन एंड ऑफ द किचन सेक्शन. एंड आई नो बहुत ज्यादा बड़ा था बट हम ऐसे जैसे आई टोल्ड यू इनिशियली कि रोक नहीं पाए एंड बहुत बहुत अमेजिंग चीज़ें थी इनफैक्ट और भी ज़्यादा बट हम टाइम कम पड़ गया हमें एंड वी कुडंट गेट मोर. सो आई थिंक वी अगेन गो एंड आई मेक अनदर हॉल बट दिस वॉज इट फॉर द किचन सेक्शन. द लास्ट कैटेगरी इज द मिसेलिनियस कैटेगरी बिकॉज यहाँ पे इतना कुछ ज़्यादा एक्चुअली है नहीं, सिर्फ 3 ही आइटम्स है. सो दैट्स द मिसेलिनियस कैटेगरी. फर्स्ट थिंग इन इट इज क्वाइट यूजफुल इज दिस लिंट रोलर. ये एक्चुअली मैंने ऑलरेडी यूज कर लिया है जस्ट टू टेस्ट इट आउट वेदर इट रियली वर्क्स बिफोर आई कुड शेयर इट इन द वीडियो एंड इट डज. आई विल पुट द क्लिप जहाँ पे हमने किया हुआ है. काफ़ी ज़्यादा लिंट पकड़ी हुई थी. जो मशीन में हम वॉश करते हैं सारे कपड़ों को एक साथ वॉश करते हैं, उस पर मोस्टली ब्लैक एंड डार्क क्लोथ्स पे जो लिंट आती है दिस इजीली रिमूव्स इट. एक्चुअली इट्स जस्ट स्टिकर पेपर, तो नॉर्मल स्टिकर पेपर से भी काम चल जाता है और दिस इज क्वाइट कन्वीनियंट टू डू दिस वे. एंड वंस यू आर डन विथ इट, वंस सारी स्टिकीनेस चली जाएगी जैसे इसकी हो गई है, यू कैन जस्ट रिमूव इट ऑल पील करके यू कैन रीयूज इट. आई थिंक दिस हैज 40 शीट्स एंड we wanted to try this out and I think it is an amazing purchase so I'll keep rebuying this again. Next in this category is this hanger jo ki I think I'm mostly going to use to hang my neck pieces or maybe my scarves, I'm not really sure. And yeah, काफी cute है and I think it will be used a lot. So we got this.
द लास्ट आइटम इन दिस कैटेगरी इज दिस 3 pairs ऑफ सीजर्स. हमारे घर पे सीजर्स पता नहीं ऐसे घूमते ही रहते हैं, सो एक ही साथ 3 buy कर लिए अलग अलग साइजेस में. एंड सीजर्स के बारे में भी मैं क्या बोलू, शार्प है, अच्छे हैं, गुड लुकिंग है, और क्या ही बोलू. दैट्स इट, आई थिंक दिस वॉज द लास्ट परचेज ऑफ आइकिया हॉल. एंड इतना बात करके मैं थक गई हूँ, तो थोड़ा ब्रेक लेके वी गो टू द आउटर. सो दिस ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ दिस वीडियो, बट उसके पहले लाइक आई प्रीवियसली सेड, मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस एंड कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताना चाहती हूँ बिफोर यू विजिट द स्टोर. सो फॉर माई एक्सपीरियंस, लाइक आई टोल्ड यू, इट वॉज माई फर्स्ट टाइम देयर एंड आई वॉज रियली रियली एक्साइटेड. वी वेंट विद आवर फैमिली एज इन लाइक आई टोल्ड यू, माई सिस्टर इज हैविंग अ रेनोवेशन, तो वो हमारा बेसिक एजेंडा था. एंड वी वेंट ऑन द होली डे, नॉट द हॉलीडे, द होली डे, जहाँ पे छुट्टी थी. एंड द स्टोर वॉज फंक्शनिंग फ्रॉम 3 to 9 PM, कम टाइम था यूजल से बिकॉज इट वॉज होली. बट द रोड्स वर रियली रियली खाली, सो दैट वॉज अ प्लस पॉइंट. मेरे यहाँ से आई थिंक इट टेक्स अराउंड 1.5 hours टू रीच देयर, बट सिंस इट वॉज अ हॉलीडे वी रीच देयर इन लाइक 50 minutes और सो. सो दिस ब्रिंग्स मी टू द टिप इज दैट यू शुड प्लान बिफोर हैंड कि आप जा रहे हो, ऐसे उठ के मत जाओ. इट रिक्वायर्स यू टू थिंक. इट वुड बी बेस्ट इफ यू गो ऑन अ वीक डे सिंस वहाँ पे क्राउड कम रहेगा. हम गए तो मॉडरेट क्राउड था बिकॉज पीपल वो बिजी सेलिब्रेटिंग द फेस्टिवल. सो आई थिंक मॉडरेट ही था, बट यू कैन प्लान योर डे अकॉर्डिंगली. सेकेंडली, देर इज अ कैफेटेरिया एरिया ओवर देयर, सो यू शुड नॉट बी वरीड अबाउट यू नो आप खाना क्या खाओगे ये वो. एंड इट इज अ ग्रेट एक्सपीरियंस, यू नो यहाँ पे हमारे यहाँ कन्वीनियंस स्टोर्स ऐसे टाइप की कुछ चीजें बहुत ही कम देखने मिलती है. सो आइकिया हैज ब्रॉट दैट कॉन्सेप्ट टू इंडिया एंड इट इज अमेजिंग. लाइक यू गेट योर ओन फूड, यू हीट इट अप योर सेल्फ, यू क्लीन द टेबल योर सेल्फ, यू पुट द ट्रे बैक, विच इज ग्रेट. एकदम सेल्फ डिसिप्लिन वाली वाइब आ जाती है, ऐसा लगता है अपने कुछ तो खा लिया लाइफ में. बट इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस फॉर अ फर्स्ट टाइमर लाइक मी हू हैज नॉट सीन अ कन्वीनियंस स्टोर का सेटअप कैसा होता है. सो दैट इज अ ग्रेट थिंग. नेक्स्ट दिस ब्रिंग्स मी टू द साइज ऑफ द स्टोर. काफी बड़ा है. देर इज लेवल 1 एंड देन लेवल 2. लेवल 2 जो है वहाँ पे दे हैव पुट अप रूम्स, लाइक मॉडल्स है रूम्स के. देयर इज लिविंग रूम, बाथरूम्स, बेडरूम्स, किचन, सबके लेआउट्स है. एंड आई वुड से इफ यू आर नॉट लुकिंग एट रेनोवेटिंग योर हाउस और यू नो रीडूइंग इट, तो वहाँ पे आप ज्यादा टाइम स्पेंड ना करें. जस्ट लुक ओवर इट, ऐसे थोड़ा थोड़ा देख लो. एंड इफ यू लाइक एनीथिंग जस्ट क्लिक पिक्चर्स, बट मेक इट फास्ट बिकॉज जो फर्स्ट लेवल है, जो नीचे का फ्लोर है, दैट इज लाइक हाइपर सिटी या फिर होम सेंटर कैसा होता है वैसे है. यू जस्ट गो एंड ग्रैब द थिंग्स एंड पुट इट इन योर कार. सो इफ शॉपिंग इज योर मेन एजेंडा, आई थिंक ऊपर का चीज फटाफट रैप करो एंड देन स्पेंड अ लॉट एंड लॉट ऑफ टाइम नीचे, बिकॉज बोथ द सेक्शंस आर ह्यूज. बट नीचे आई थिंक यू वुड रिक्वायर मोर टाइम सिंस यू विल गो टू बाय. इफ यू वांट टू बाय फर्नीचर एंड ऑल, देन लेवल 1 पे स्पेंड योर स्वीट टाइम एंड सी वॉट यू वॉन्ट एंड देन यू कैन जस्ट प्लेस एन ऑर्डर on the level. I think I missed the levels. Level 1? I think, yeah. Then again, the store is huge like I said. So please, please make sure that you keep yourself hydrated. Aapke saath ek water bottle zarur carry karna. We did this stupid thing जहाँ पे हमने बहुत बहुत कम पानी पिया एंड रात को आके मेरी पैरों की पूरी पूरी वाट लग चुकी थी बिकॉज आई वॉज नॉट हाइड्रेटेड इनफ. तो यू विल बी वॉकिंग थ्रू आउट लाइक 4-5 hours तक कहाँ चले जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा. सो मेक श्योर यू कीप योर सेल्फ हाइड्रेटेड. माई लास्ट टिप वुड बी बिफोर यू बिगिन, प्लीज मीट अ स्टोर एग्जीक्यूटिव. दे बी ड्रेस्ड इन येलो विथ हे रिटन ऑन देयर टी शर्ट. यू शुड रीच देम आउट एंड आस्क फॉर अ मैप ऑफ द स्टोर एंड वहाँ पे आपको मार्केट हॉल वगैरह का सारा मैप दिया हुआ रहेगा एंड जस्ट फॉलो इट. देर आर शॉर्टकट्स हियर एंड देयर बट फॉलो द मैप सो दैट यू कवर द एंटायर थिंग. हमारा मिस आउट हो चुका था बिकॉज वी वेस्टेड अ लॉट ऑफ टाइम ऑन द टॉप फ्लोर जो जरूरी नहीं था एज सच. Because we couldn't shop more on the ground floor, but I think we shopped a lot. आपने हॉल देख लिया, but still we wanted to get more. So follow the map and yeah, one more thing would be वहाँ पे MRPs on the products are different and the products retail for something else. So make sure you follow the. आप ऐसे मत सोचो कि आपके decisions वो MRP पे देख के मत बनाओ. वहाँ पे जो mention की रहेगी prices, that are the prices which they retail for. So go for those products. With that being said, I think मैंने अपनी लाइफ की पूरी ज्यादा बातें आज ही कर ली है और मैं थक चुकी हूँ, बट आई थिंक द थकान वॉज वर्थ इट एंड यू गाइज एंजॉयड द वीडियो लाइक आई डिड शॉपिंग एंड लाइक आई डिड फिल्मिंग दिस. एंड बिफोर आई एंड दिस वीडियो, आई रियली रियली वॉन्ट टू थैंक माई हैंड मॉडल जिसने आज के सारे प्रोडक्ट्स को आपके प्रिटी प्रिटी डांसिंग वाले शॉर्ट्स दिए हैं, ध्वनि, एंड हु इज स्टिल बिहाइंड द कैमरा एंड शी इज फिल्मिंग इट फॉर मी. सो थैंक यू सो मच फॉर हेल्पिंग मी शॉप.
film and Be My Hand model. She's doing this from behind. So thank you so much. And if you guys like this video and मेरे पसीने की आपको कोई थोड़ी भी कीमत रहेगी तो please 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 like this video. Comment down below कि आपको सबसे ज़्यादा अच्छा product कौन सा लगा. And like this video, share it with your friends and I will see you next time with another video next week. Bye bye.